तो भाई इसके लिए हमें बाइक स्टार्ट करनी होगी। तो मैंने बाइक स्टार्ट कर दी और अब मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। ये ब्रेक मारने पे हैंडल आगे चला जा रहा है। टोटल अमाउंट मैं आप लोगों को बता देता हूँ। अभी हम सबसे पहले चलाकर देखते हैं कि कैसी चल रही है हमारी बाइक। और राइट, सो है गाइस, कैसे आप लोग? मैं उम्मीद करता हूँ आप लोग खैर ऑफिस होंगे। सो गाइस, अगर आप लोगों ने मेरे पिछले ब्लॉग्स देखे हैं तो आप लोगों को पता होगा कि मेरे बाइक में ना थोड़ी सी प्रॉब्लम आ रही है। वो प्रॉब्लम क्या है मैं आप लोगों को एक बार दिखा देता हूँ, सुना देता हूँ और बता देता हूँ। देन उसके बाद बात करेंगे हम इस प्रॉब्लम के लिए क्या करने वाले हैं। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ। तो भाई इसके लिए हमें बाइक स्टार्ट करनी होगी। तो मैंने बाइक स्टार्ट कर दी और अब मैं आप लोगों को सुनाता हूँ। तो आई होप आप लोगों ने वो किटकिट की आवाज़ सुनी होगी। वो किटकिट की आवाज़ आ रही है हेड से, जैसा कि मुझे मैकेनिक ने बताया कि इसके हेड में जो रॉकर्स होते हैं वहाँ से ये आवाज़ आती है। तो देखने वाले हैं कि ये आवाज़ वहाँ से आ रही है या कोई और प्रॉब्लम है, और इस प्रॉब्लम के रेजोल्यूशन के लिए कितना पैसा हमें खर्च करना पड़ेगा आज। तो ये सब कुछ देखेंगे, इस वीडियो में जानेंगे और मैं आप लोगों को बताऊंगा कितना पैसा लगा और कितना टाइम लगा और कैसे हुआ, सब कुछ आप लोगों को दिखाऊंगा। तो उसके लिए मैं आ गया हूँ यामा बाइक हाउस दिल्ली सर्विस सेंटर, जो कि है ओखला में। और मैं अभी बाहर हूँ और अभी लेके चलते हैं अंदर बाइक और फिर करवाते हैं अपनी बाइक को ठीक। और उसके अलावा जो एक प्रॉब्लम आ रही है वो है हैंडल में। तो इसका हैंडल का जो बेरिंग है वो शायद कट गया है, क्या है। तो इस हैंडल को भी खोलेंगे, देन उसके बाद देखेंगे कि इसके बेरिंग में क्या प्रॉब्लम है। क्योंकि अगर इसे टाइट कर दे रहे हैं तो जो बाइक है बहुत ज़्यादा भारी चल रही है और आवाज़ ज़्यादा कर रही है, और अगर इसे ढीला कर दे रहे हैं तो फिर ये ब्रेक मारने पे हैंडल आगे चला जा रहा है। तो ये जो प्रॉब्लम आ रही है, ये दो प्रॉब्लम है जो कि बिल्कुल भी ठीक नहीं है, क्योंकि एक इंजन की प्रॉब्लम है और एक सीधा राइडिंग को इफ़ेक्ट करने वाली प्रॉब्लम है। तो ये दोनों प्रॉब्लम आज सॉल्व करवाएंगे। तो चलते हैं सर्विस सेंटर के अंदर। दोस्तों देखिए, पहले बार ओपन इंजन स्टार्ट में और ये वाल अब डाउन होतेगा कि फोर टैपेड जो है डाउन कर रहे थे।
सो गाइस वक्त हो चला है 7:05 और अभी हम सर्विस सेंटर से बाहर आ गए और अभी हमारा सारा काम ओके हो गया है। तो सबसे पहले मैं आप लोगों को बता देता हूँ, जो टैपेट से आवाज़ आ रही थी रॉकर्स से, वो आवाज़ बिल्कुल ओके है, अब वो आवाज़ नहीं आ रही है। सबसे पहले मैं आप लोगों को बाइक की आवाज़ सुना देता हूँ कैसी आ रही है। तो आप देख सकते हो आवाज़ बिल्कुल स्मूथ आ रही है, कोई भी प्रॉब्लम नहीं है आवाज़ की अब। और साथ में जो हैंडल में मेरे को प्रॉब्लम आ रही थी, जो ब्रेक मारने पे आगे हैंडल जा रहा था, तो कॉन्सेप्ट चेंज हुआ है और साथ में जो फ्रंट में ब्रेक पैड है वो भी चेंज हुआ है। तो ये सब कुछ काम हुआ है। तो इन सब के जो भी अमाउंट बने हैं तो वो आप लोगों को डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मेंशन कर दूंगा। टोटल अमाउंट मैं आप लोगों को बता देता हूँ, 2895 रुपीज़ बने हैं जो ये सारा काम हुआ है। और अभी हम सबसे पहले चलाकर देखते हैं कि कैसी चल रही है हमारी बाइक। तो अभी कॉन्सेप्ट नया है, तो अभी थोड़ी सी ना बैलेंसिंग में अभी प्रॉब्लम आ रही है। लेट्स सी। अभी बिल्कुल ओके है, थोड़ा सा लैग हो रहा है। देखो हैंडल अभी आप देख सकते हो इधर उधर जा रहा था, तो यानी कि थोड़ा सा ना बैलेंस में प्रॉब्लम है और 1-2 दिन में इसे भी फिक्स करा लेंगे। तो अभी तो बिल्कुल ओके हो गई है बाइक। तो ये थी आज की वीडियो। आई होप आप लोगों को ये वीडियो अच्छी लगी होगी, इन्फॉर्मेटिव लगी होगी। अगर आप लोगों को वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर देना और बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर देना, ताकि आने वाली वीडियोज़ के नोटिफिकेशन आप लोगों को मिलते रहें। और अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए टाटा बाय बाय।